मौत का तमाशा देखने। अब मुझे लटका देंगे, जवान ऐसे बाहर आएगी, आंखें बाहर आएगी। थोड़ी देर लटकता रहूंगा, फिर ये मेरा भाई मुझे नीचे उतारेगा, छोटे छोटे पीस करके थैली में पैक करके तुम लोगों को देगा। तुम लोग घर जाओगे, चिकन खाओगे, सो जाओगे। तुम लोग के चिकन मटन का लत नर के तेल में फ्राई करने का तमाशा इसी खामोशी से देखेगी। करो। ऊपर वाले भी सोचता होगा मैंने सबसे खूबसूरत चीज बनाई थी, इंसान। नीचे देखा तो सब राक्षस बन गए हैं। करो। सावन आया, जल चढ़ाएंगे। सावन क्यों आया मालूम नहीं, सावन क्यों गया मालूम नहीं।